अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम काम करेंगे MG HS 1.5 का। और इसका मसला जो है वो है इसके इंजन में इशू आ गया है और इसका इंजन शोर करने लगा है। तो ये 2021 मॉडल MG HS है। इसका शोर मैं भी आपको चेक करवाता हूँ। इसके इंजन में शोर आ गया है और किस वजह से आया है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो वीडियो आपने पूरी देखनी है। तो वीडियो आपने पूरी देखी है। इंजन का बहुत ज़्यादा शोर है और इसका चेक लाइट भी ऑन है मीटर में, और जो एरर है वो आपके सामने है। इनटेक केम शाफ्ट का एरर है और मैस एयर फ्लो सेंसर का और मिस फायर डिटेक्टर सिलेंडर 3 का। तो इसका मसला ये था कि इसके जो केम शाफ्ट है, इनटेक इनलेट वाली जो केम है वो टूट गई है। वो क्या वजूहत बनी है, किस वजह से टूटी है, वो अभी हम चेक करेंगे इस इंजन को खोल के कि इसका ऑयल पंप काम छोड़ गया था या कोई और वजह थी। तो इसको प्रॉपर तरीके से हम चेक करते हैं। तो इसमें एक तो मोबाइल जो इसका कंपनी मेंशन करती है वो ऑयल डालना चाहिए इसमें। बाज़ दफ़ा ये होता है कि मोबाइल कोई और कंपनी का हम डाल देते हैं और गाढ़ा डाल देते हैं, ग्रेड में फ़र्क आ जाता है। ये इसकी केम शाफ्ट है, टूट गई है इनलेट वाली। तो ये किस वजह से टूटी है इसको ज़रा चेक करेंगे खोल के। और यहाँ से इसका हेड सिलेंडर भी ख़राब हो गया है। तो अब हम इसका इंजन नीचे उतारेंगे। इंजन नीचे उतारने के बाद इसको चेक करते हैं कि ये हेड सिलेंडर बन जाएगा या रिप्लेस करना पड़ेगा इंजन इसका। 21 मॉडल है, वैसे ये इतनी गाड़ी चली हुई नहीं है। इसकी माइलेज जो है वो है 50,000 किलोमीटर ये चली हुई है, इतनी नहीं चली हुई। और इसके मोबाइल का कोई मसला बना है या कोई फ़िल्टर हल्का डाल दिया है या कोई ऑयल पंप का मसला बना है, तो इसको हम चेक करते हैं। वीडियो आपने पूरी देखनी है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि रोज़ की नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। इसका इंजन हम खाली करेंगे। खाली करने के बाद इसका जो ऑयल पंप है जो पूरे इंजन में मोबिल सर्कुलेट करता है, जो इसका ऑयल पंप है वो उसको चेक करेंगे कि उसमें कोई मसला तो नहीं आ गया। बाज़ दफ़ा ये होता है कि ऑयल पंप इसका कोई भी गाड़ी हो उसका ऑयल पंप काम छोड़ देता है, तब उसका जाके ये इशू आता है, इंजन शोर करता है या कोई और मसला। तो इनलेट वाली केम इसकी टूट गई है, वो केम हम मंगवाएंगे और इसको हेड को चेक करते हैं कि हेड में कोई मसला ज़्यादा तो नहीं बना। ये पेट्रोल गाड़ी है, इसमें अगर ऑयल की सर्कुलेशन कम होगी या सर्कुलेट नहीं करेगा ऑयल, तो इसका जो है ना इंजन जल्दी ख़राब हो जाता है। MG अच्छी गाड़ी है, लेकिन इसमें जो अभी मसला आया है ये बहुत ही सीरियस मसला है। ये इसका हमने हेड खोल लिया। अब नीचे इसका सैम्प खोलेंगे और इसका हम चेक करेंगे। इसका जो केम शाफ्ट टूटने की जो वजूहत थी MG के इंजन की, उसका ये हो सकता है कि अगर इसका ऑयल पंप कम छोड़ जाए, ये फिल्टर है इसके अंदर डाली है, अगर ये चोट हो जाएगी तो ये इंजन सीज हो जाएगा। दूसरी वजूहत जो है वो अगर हम ऑयल फिल्टर हल्के वाला डालेंगे, ऑयल फिल्टर अच्छे वाला नहीं डालेंगे, हल्के वाला डालेंगे, उससे भी इसकी मोबाइल की जो सर्कुलेशन है वो नहीं होगी, उससे भी इसकी केम शाफ्ट टूट जाएगी, क्रेंच जाम हो जाएगी, पिस्टन सीज मार जाएगा। तो हमने ऑयल फिल्टर अच्छे वाला डालूंगा। तीसरी जो वजूहत है, अगर हम इसमें मोबिल ऑयल इसके अपना ना डालें, मतलब 20W50 ग्रेड वाला मोबिल ऑयल डालेंगे इसमें, तो इंजन जाम चलेगा, भारी भारी महसूस होगा, इंजन में शोर ज़्यादा आएगा। और इंजन जैसे स्टार्ट करेंगे तो वो पहले ज़्यादा शोर करेगा, उसके बाद फिर जाम, मतलब गाड़ी चलाने में आपको मज़ा भी नहीं आएगा। ये ग्रेड भी हमने नहीं डालना 20W50, और हमने ये ग्रेड भी नहीं डालना 10W40 मोबिल करना। ये ग्रेड हमने नहीं डालना। हमने इसमें मोबिल डालना है 020
मतलब कि हमने 0-20 वाला मोबाइल इसमें डालना है। अगर वो हमें नहीं मिल रहा, हमारी गाड़ी थोड़ा ज़्यादा चली हुई है, इंजन इसका ज़्यादा चला हुआ है, तो इसमें हम डालेंगे 5W30, 5W उठाते हैं यानी कि इसमें वो मोबाइल डालेंगे। तो मोबाइल इंजन के जाम होने के वजूहत ये है, मोबाइल अगर हम इसमें थोड़ा ज़्यादा मोटे ग्रेड वाला डालेंगे तो इंजन ख़राब हो जाएगा। ऑयल फिल्टर हम हल्के वाला डालेंगे, इसके अंदर जो फिल्टर है गत्ते वाला, उससे सर्कुलेशन नहीं होगी, इससे भी इसका इंजन जाम हो जाएगा। और ऑयल पंप, अगर ऑयल पंप इसका काम नहीं करेगा, इसके अंदर चैन होती है, अगर वो टूट जाए, ऑयल पंप काम ना करे, तो इसका जो है ना ये इंजन जाम हो सकता है। इस इंजन की जो वजूहत थी, जो इंजन इसका सीज हुआ है, एक तो इसमें मोबाइल ये डला हुआ था 20W50, ये मोबाइल हमने नहीं डालना, और इसका फिल्टर बिल्कुल लो क्वालिटी वाला लगा हुआ था, इस वजह से इसका इंजन ख़राब हो रहा है। अब जो हम इसकी फिटिंग करेंगे, इसमें केम शाफ्ट या इंजन फिट करेंगे, तो इसमें हम मोबाइल 5W30 डालेंगे, फिल्टर भी अच्छे वाला लगाएंगे ताकि इसका इंजन चल जाए। सारा सामान हमने फ्रेश कर लिया, धो लिया है। अब हम इसकी करते हैं फिटिंग इंशाल्लाह। अब हमने इसकी फ़िटिंग करनी है। सारा सामान हमने वाश कर लिया, धो लिया। एल पम्प भी हमने चेक किया है, इसका एल पम्प बिल्कुल ठीक था। तो एल पम्प इसका बिल्कुल सही काम कर रहा था। जो मसला बना था वो, इसका जो मसला था वो ऑयल फिल्टर इसमें बिल्कुल हल्का डला हुआ था, तो इस वजह से इसके इंजन में मसला बना है। ये इसका ऑयल पम्प है, मतलब इसको फेरने से ये इतने प्रेशर में ऑयल दे रहा है। ये तो अभी नीचे इंजन रखा हुआ है, जैसे हम गाड़ी में इंजन फिट करेंगे, स्टार्ट करेंगे, तो ये इतनी तेज़ सर्कुलेट करता है ऑयल को, ताकि इसके जो छोटे छोटे सुराख हैं, जैसे कि केम शाफ्ट हो गई, क्रिंक हो गई, पिस्टन या ऑयल वाला जो भी सुराख, तो वो इसमें हर सुराख में ऑयल देता है ये ऑयल पम्प। अगर ये ख़राब हो जाएगा तो इंजन हमारा जाम हो जाएगा। ऑयल पम्प अगर ख़राब होगा, काम छोड़ेगा, तो सबसे पहले इसकी क्रिंक जाम होगी। इसका ऑयल पम्प काम कर रहा था, जो इसमें ज़्यादा इशू था वो था ऑयल फिल्टर का, और मोबाइल इसमें गाढ़ा डाला हुआ था 20W50। तो इसमें मोबाइल हमने 20W50 नहीं डालना, और ऑयल फिल्टर इसमें हमने अच्छी कंपनी का डालना है। बाज़ दफ़ा ये होता है, थोड़े से पैसों के लिए कस्टमर जो है ना फ़िल्टर हल्के वाला डाल देता है, तो उससे इंजन की जो है ना शोर भी हो जाता है, इंजन में आवाज़ भी सही नहीं होती, और ख़राब होने का ज़्यादा ख़तरा होता है। तो इसको हम ये फ़िट करते हैं। फ़िट करने के बाद उसके बाद हम इसके हेड का काम करेंगे। केम शाफ्ट हमने इसकी मंगवा ली है। जो इसकी केम शाफ्ट टूट गई थी वो हमने लाहौर से मंगवाई है, उसको हम खराद पे ले जाएंगे, वहाँ पे जाके उसको हेड को साफ़ करेंगे, तैयार करवाएंगे, उसके बाद हम हेड फिट करेंगे। ये बिल्कुल नई गाड़ी है, 2021 मॉडल है, इतनी चली हुई नहीं है। तो इसका इंजन जो था वो बहुत महंगा था। वो इंजन हमने पता करवाया, वो था तकरीबन कोई 4 लाख का। तो इसमें जो अब ख़र्चा आ रहा है, इसको जो हम फिट कर रहे हैं, इसमें जो ख़र्चा आएगा वो आएगा सिर्फ 1.5 लाख का। 1.5 लाख में ये होगा कि इसके फ्यूल इंजेक्टर भी 2 ख़राब हो गए थे, और केम शाफ्ट भी टूट गई थी, और ऊपर वाले जो केम शाफ्ट के ऊपर जो कप लगते हैं वो भी टूट गए थे। तो खराद वाला काम ये वो सारा कुछ कर करा के इसमें इतना ख़र्चा आ रहा है। तो केम शाफ्ट जो हमने वो मंगवाई थी वो हमने लगा लिया है। हेड हमने खराद से तैयार करवाया है, वो उसकी पुरानी केम है जो टूटी हुई है। अब हम हेड को सिलेंडर के ऊपर फिट करते हैं। गैस्केट भी हमने इसका अच्छी कंपनी का ओरिजिनल जो था वो मंगवाया है। इसका ओरिजिनल हेड गैस्केट हमने फ़िट किया है। तो इसको हम फिट करते हैं। इंशाल्लाह कुछ ही देर में हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। इसका इंजन बिल्कुल पहले की तरह बिल्कुल खामोश हो जाएगा, इसमें कोई शोर नहीं होगा, और जैसे गाड़ी में पहले पिक थी उसी तरह बिल्कुल पिक होगी, कोई मिसिंग नहीं होगी, कोई चेक लाइट साइन नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा। इसकी टाइमिंग फिट करते हैं।
टाइमिंग इंशाल्लाह इसकी फ़िट करते हैं, उसके बाद टाइमिंग प्लेट लगा के इसको हम गाड़ी में फ़िट करते हैं। इसमें हम ऑयल फ़िल्टर ये वाला लगाएंगे, ये बिल्कुल अच्छा ऑयल फ़िल्टर है, इसमें ये फिट करेंगे, लगाएंगे। इंशाल्लाह गाड़ी हमने फिट कर लिया। अब हम करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। माशाल्लाह गाड़ी हमने फिट कर ली है। इसका जो इंजन का मसला था वो हमने क्लियर कर दिया है, तो इसके कैम शाफ्ट चेंज किए, अब गाड़ी बिल्कुल फिट हो गई है। वीडियो अगर आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि रोज़ की नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके।